हेलो गाइस, वेलकम टू माय मिनी ब्लॉग। कैसे हो आप सब। तो गाइस आज मैं आपको बताऊंगी एजिथ्रोमाइसिन मेडिसिन के बारे में। एजिथ्रोमाइसिन सॉल्ट नेम होता है, इसके अलग अलग ब्रांड में आती हैं और मैं इसके यूजेस आपको बता देती हूँ। इसका सबसे पहला यूज़ है ये कोल्ड कफ वगैरह में, थ्रॉट इन्फेक्शंस में और बैक्टीरियल इन्फेक्शन में एज अ एंटीबायोटिक दी जाती है। अगर किसी को भी थ्रॉट इन्फेक्शन हो रहा है, कोल्ड हो रहा है, कफ हो रहा है, तो आप उसमें एजिथ्रोमाइसिन ले सकते हो। एंड इसकी डोजेज होती है दिन में 1 टाइम, नाइट में। और इसका कोर्स होता है 3 डेज़ का और 5 डेज़ का। अगर आपको 5 डेज़ के बाद रिलीफ नहीं मिलता तो आप आगे इसका कंटिन्यू कर सकते हो। अदरवाइज़ 3 डेज़ या 5 डेज़ में आपका हो जाता है रिलीफ। थैंक यू।